वैसे तो उड़ीसा में घूमने के लिए कई सारी जगह है, लेकिन आज मैं आपको देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में बसा एक ऐसी जगह के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कि बरगढ़ से बस 50 किलोमीटर की दूरी पर है, जिसे सुन आप आज ही निकल पड़ेंगे उस जगह को एक्सप्लोर करने। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ उस जगह की जो पिछले साल से लोगों की दिलों में बसा है और पिछले साल से काफी वायरल भी हो चुका है, जो कि एक जन्नत से कम नहीं, जिसे हम रानी चुआ के नाम पर जानते हैं। और इसकी खूबसूरती के बारे में मैं नहीं आप बोलेंगे, क्योंकि इस जगह के बारे में जितना तारीफ करें उतना कम लगता है। जैसे जैसे तेज बारिश होती है इस जगह की खूबसूरती और ही बढ़ जाता है। और उधर पहुंचने के लिए 12 बखरा से आगे लेफ्ट साइड कच्चा रास्ता होते हुए 7 किलोमीटर जंगल के अंदर जाना पड़ेगा और उसके साथ 500 मीटर की ट्रेकिंग करते करते आप पहुंच जाएंगे इस बेइंतहा खूबसूरत लोकेशन पे। अगर आप भी रानी चुआ को एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो ऑल डिटेल्स मैं इस वीडियो के कैप्शन में दे दिया हूँ, आप लोग एक्सप्लोर करना मत भूलना। और इस तरह का अपडेट पाने के लिए मुझे फॉलो जरूर करना।